हेलो दोस्तों, माय नेम इज शुभम फ्रॉम पीवीआर मोटरसाइकिल। आज की जो हमारी वीडियो है वो रजिस्ट्रेशन के ऊपर है। जो ये एमपी वाली बुलेट है, जो भोपाल की बुलेट है, ये बुलेट हमारे पास फुल रेडी हो चुकी है। और ये जो कस्टमर है हमारे पास बुलेट लेने आ चुके हैं। आइए इनसे बात कर लें कि बुलेट कैसी रेडी हुई है। हाय फ्रेंड्स, गाड़ी लेने में आ गया हूँ। गाड़ी का काम बहुत अच्छा हुआ है, बहुत दिल से काम करा है पवन अंकल ने, शिवम भैया ने। कलर देखें आप, साउंड देखें, सभी तरह से गाड़ी अप टू डेट है। 1000 किलोमीटर दूर से आना मेरा सफल हो गया है और बहुत बढ़िया काम हुआ है। आगे आप गाड़ी देख के समझ में आ रहा होगा वो तो। आइए फिर आगे आपको बुलेट की कंडीशन दिखा देते हैं कि मतलब हमने जो रेडी किया है वो आपको दिखा देते हैं। आइए करते हैं आगे वीडियो शुरू। वीडियो आपको पसंद आई, शेयर, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। आइए फिर बता देते हैं हमने इसमें बुलेट में क्या क्या काम किया है। जो ये अलॉय व्हील हैं, ये हमने इसके अंदर मर्सिडीज़ वाले डाले हैं। और ये फ्रंट ड्रम प्लेट और फ्रंट शॉकर यूसी वाला डाला है हमने इसके अंदर शॉकर। और ये मेन हांडी है जो इसकी, ये हमने नई डाली है इसके अंदर। और मीटर और स्पीडोमीटर और एम्पोमीटर दोनों नए हैं। स्विच न्यू है इसके अंदर। और इसके अंदर टैंकी चेंज की है। और इसका क्लच कवर, आउटर, इनर और फुल क्लच इसका न्यू है। और इसके अंदर हमने डिस्ट्रीब्यूटर नया लगाया है। और इसका मेन डैनवो है, 4 वायर वाला डैनवो है इसके अंदर। बैटरी कवर न्यू है, बैटरी न्यू है। और साइड पैनल भी हमने न्यू डाले हैं। और सीट इसकी न्यू है। रियर शॉकर न्यू है इसके अंदर। सिलेंसर और बैंड पाइप ये भी न्यू डाले हैं इसके अंदर। और गियर, ये किक, गियर लीवर और न्यूट्रल लीवर सब नया डाला है इसके अंदर। फुल इंजन वर्क है इसका, फुल गियर वर्क है इसका। और जो इसका हैंडल है ये हमने ओल्ड मॉडल का डाला है, जो ओल्ड मॉडल के अंदर आता है वो इसके अंदर हैंडल है। आइए फिर आगे आपको इसकी फुल वीडियो दिखा देते हैं।